Assalamu alaikum dear students. Today we will study the summary of poem The French Revolution. This poem has been written by Wordsworth. The French Revolution of 1789 held considerable appeal for Wordsworth and his circle. Through the historiography, largely agrees that it was a result of local political factors. After graduating from Cambridge in 1791, William Wordsworth traveled to France and found himself swept up in the ideals of the French Revolution. This poem is an extract from Wordsworth's long autobiographical poem, The Prelude. Wordsworth himself calls it a poem on my political education. Like all other romantic poets, he was also a great apostle of liberty. He hated the tyranny of conventions and social injustice of his age. He also disliked the feudal lords who were oppressing and suppressing the people in France. He wanted to see the people of France free, happy, and prosperous. That is why he took great interest in the French Revolution and its political and social ideology. ये नज़म वॉर्ड्सवर्थ की लॉन्ग ऑटोबायोग्राफिकल पोएम जिसका नाम दी प्रिल्यूड है का इकतबास है। इकतबास मतलब कि एक टुकड़ा है। वॉर्ड्सवर्थ ने इस को अपनी सियासी तरीम के मुताबिक लिखी गई नज़म कहा है। वॉर्ड्सवर्थ आज़ादी का लंबरदार था और रोमांटिक एज के दूसरे शायरों की तरह इस वक्त में होने वाले समाजी नाइंसाफी और रस्म रिवाज के खिलाफ था, क्योंकि इनकी वजह से वहाँ के लोग सफ़र करते थे। उस वक़्त फ्रांस में जागीरदाराना निज़ाम था और जागीरदार लोगों को अपना गुलाम समझते थे, उन्हें एज कमोडिटी ट्रेड करते थे और जुल्म जबर से काम लेते थे। वॉर्ड्सवर्थ चाहता था कि फ्रांस के लोग आज़ादी हासिल कर लें और खुशगवार ज़िंदगी बसर करें, ऐसी ज़िंदगी जो पुरमन हो और जो पुरसकून हो, जिसमें किसी का डर ना हो। लहजा उसने इस फ्रेंच रेवोल्यूशन में, इस इनकलाब में बहुत ही दिलचस्पी जाहिर की। In this poem, he pays tributes to the people of France who were striving hard to bring about a revolution in the country. They wanted to achieve the goal of liberty, equality, and fraternity. Wordsworth was much impressed by the motives and enthusiasm of the people. He has already visited France for many times, but during his last visit, he was glad to see that the people who were leading a miserable life had now started their struggle to overthrow the despots. Every person, meek or mighty, was taking part in the struggle with full zeal and zest. People were hopeful. They believed that their struggle would bring peace and prosperity not only in France but also in other countries of the world, where people were deprived of their fundamental rights. They were trying to get rid of old customs and outworn traditions. They wanted to evolve a new society based on the concepts of love, equality, and brotherhood. This was not to be done in some utopia or in some fantastic world invented by the poet. इस नज़म में शायर ने फ्रांस के लोगों को खराज तहसीन पेश किया है कि जो कि आज़ादी हासिल करने के लिए और बराबरी के हकूक हासिल करने के लिए और अपने मुल्क में इनकलाब लाने के लिए सख्त मेहनत कर रहे थे। वॉर्ड्सवर्थ इनकी लगन से, इनके जोश व जज्बे से बहुत ही मुतासर था। ये और बात है कि बाद में जोश व जज्बा कम हो गया था और वॉर्ड्सवर्थ इस इनकलाब से डर कर और खून की नदियां जो बहाई जा रही थी उनसे डर कर वहाँ से दिल बर्दाश्ता होकर वापस चला गया था। लेकिन अपने इस आखिरी विजिट के दौरान वो ये देखकर बहुत खुश था कि वो लोग जिन्होंने एक अरसे तक बहुत ही तकलीफदार जिंदगी गुजारी है, अब कोशिश कर रहे हैं जालिम हुक्मरान के तख्ते को उलटने के लिए। वहाँ का हर इंसान, चाहे वो कमज़ोर था या ताकतवर, बड़े ही जोश खरोश के साथ इस इनकलाब को लाने के लिए कोशिश कर रहा था। लोग पुर उम्मीद थे कि उनकी मेहनत रंग लाएगी और वो न सिर्फ फ्रांस में बल्कि दुनिया के दूसरे ममालिक में, बल्कि हर उस जगह पर जहाँ पर लोग बुनियादी हकूक से महरूम हैं, उनकी जिंदगियों में भी इस इनकलाब से बदल जाएंगी। असल में वो पुराने और फरसूदा रवाजात से निजात हासिल करने के लिए बरसरे पेकार थे और एक ऐसा माशरा कायम करना चाहते थे जहाँ पर लोग प्यार और भाईचारे के साथ रहें, और ये किसी ख्याली दुनिया में नहीं हो रहा था और ना ही शायर की तसव्वुराती दुनिया में, बल्कि ये उनके हकीकी दुनिया में हो रहा था। बट अनफॉर्चुनेटली द रेवोल्यूशन फेल्ड टू ब्रिंग अबाउट द डिजायर्ड चेंजेस इन द कंट्री। इट वॉज बिकॉज द लीडर्स ऑफ द रेवोल्यूशन इग्नोर्ड द रीजन डायरेक्टर ऑफ द रेवोल्यूशन। Wordsworth was so dejected by the violence committed in the name of the revolution that he felt it better to yield a moral question in despair and turned his
अटेंशन टू नेचर वंस अगेन टू सर्च फॉर सम फंडामेंटल ट्रुथ। लेकिन बदकिस्मती से ये इनकलाब वो तब्दीलियाँ ना ला सका जिसके वो ख्वाहिशमंद थे। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि इस इनकलाब को जो लीड कर रहे थे वो अपने असल मकसद से पीछे हट गए। वॉर्ड्सवर्थ को इस वायलेंस की वजह से जो इस इनकलाब के नाम पर बर्पा की गई बहुत ही मायूसी हुई और उसने एक बार दोबारा इस दुनिया से फरार हासिल करने के लिए और बुनियादी सच्चाई की तलाश में अपनी तवज्जो कुदरत की तारीफ की तरफ जान कर ली। होप सबको इस समरी की समझ आ गई होगी। डेट्स ऑल फॉर टुडे। अल्लाह हाफिज़।